सच कहूं मां तो मैं भाग रहा हूं। 6 महीने गुजर चुके हैं पापा के इंतकाल को, मगर मैं आज भी भाग रहा हूं उस सच्चाई से। मैं वो हूं मां जो आपको एक पल के लिए अकेला नहीं छोड़ सकता, आपकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। बेतुकी सी बातें करता हूं, हरकतें करता हूं, चुटकुले सुनाता हूं ताकि हर मुमकिन कोशिश कर सकूं कि एक पल के लिए सही मेरी मां के चेहरे पर एक मुस्कुराहट सी आ जाए यार। पर मैं खुद बच्चों की तरह रोता, खूट खूट कर। मैं खुद को हरदम अकेला पाता। मां मुझे माफ कर देना। मुझे माफ कर देना कि मैं आपसे एक सच छुपा रहा हूं। मैं जानता हूं कि आप उम्मीद करती हो कि जिंदगी में जो भी मुसीबत सामने आ जाए मैं उसका डटकर सामना करूं। आप अक्सर कहती हो कि मेरा बेटा सबसे स्ट्रांग है, प्यार के साथ विश्वास दिखाती हो, स्वेटर के साथ उम्मीदें बुनती हो। पर मां, ये बातें मुझे ताकत नहीं, बोझ सी लगती है। मैं ये नहीं कहता कि आप गलत हो या आपकी उम्मीदें रखना गलत है। गलत कुछ नहीं है मां, बस सच नहीं है। सच तो ये है कि मैं वो नहीं हूं। मैं आपका वो सबसे स्ट्रांग बेटा नहीं हूं। बहुत वक्त से आपसे ये बात कहना चाहता था, कोशिश भी की, पर कह ना पाया। बताता तो भी कैसे, और क्या बताता। अपनों के साथ झूठ कहना सच से आसान होता है ना। हम एक दूसरे के साथ बात करके भी खामोश से रह जाते हैं। और आपसे तो ना मैं सच बोलने की हिम्मत, ना झूठ बोलने का विश्वास दिखा पाया। सच कहूं मां तो मैं कमजोर हूं, क्योंकि आपकी नजरों में मैं हमेशा से परफेक्ट था। आपका वो बेटा जो हर मुसीबत को हैंडल कर लेता है, कभी गिरता नहीं, कभी टूटता नहीं, कभी हार नहीं मानता, डरता तो दिखाता नहीं, उसे अपने अंदर ही मार देता। भले ही वो खुद को मार रहा हो, अपनी नाकामियों को सबसे छुपाता। नाकामियां कमजोरी की निशानी है ना, और तुम कमजोर नहीं हो सकते। ये दुनिया कमजोरों के लिए नहीं बनी। अपने एहसासों को खामोश कर देता, उन्हें बतलाता नहीं। लोग अक्सर बातों में मतलब ढूंढ लेते हैं, बातों का मतलब नहीं। सच कहूं तो मां, मैं सच में कमजोर ही हूं। वो जो कहते हैं कि मर्द को दर्द नहीं होता, मर्द रोते नहीं, बकवास करते हैं, झूठ कहते हैं। बस सही वजह होनी चाहिए, और उसमें कोई शर्म की बात नहीं। मैं वो हूं मां कि वो जो पापा के गुजर जाने के बाद आपको गले से लगाता है, आपके आंसू पोंछता, आपकी हिम्मत बन जाता है, पर खुद को संभाल नहीं पाता। मैं वो हूं जो देर रात आपके कमरे में आकर आपको चादर कराता है ताकि आपको ठंड ना लगे, आपके पैर दबाता है ताकि आपकी दिन भर की थकान मिट सी जाए और आप सो जाओ। पर वो खुद देर रात तक जागता है, कभी कभी तो सारी सारी रात, क्योंकि आंखें बंद करते ही पलकों के सामने एक अंधेरा सा छा जाता है। और मां, मैं उस अंधेरे से डरता हूं। सच कहूं मां तो मैं सोचने से डरता हूं, क्योंकि मेरे ख्याल सवाल करते हैं, हर किस्म के सवाल, हर बात पे सवाल। कभी आज, कभी कल, क्या सही क्या गलत, हर ख्याल पर सवाल। और मां, मेरे पास इन सवालों का जवाब नहीं है, या शायद मैं इन सवालों के जवाब देने की हिम्मत नहीं रखता। सच कहूं मां तो मैं भाग रहा हूं। 6 महीने गुजर चुके हैं पापा के इंतकाल को, मगर मैं आज भी भाग रहा हूं उस सच्चाई से। मैं वो हूं मां जो आपको एक पल के लिए अकेला नहीं छोड़ सकता, आपकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। बेतुकी सी बातें करता हूं, हरकतें करता हूं, चुटकुले सुनाता हूं ताकि हर मुमकिन कोशिश कर सकूं कि एक पल के लिए सही मेरी मां के चेहरे पर एक मुस्कुराहट सी आ जाए यार। पर मैं खुद बच्चों की तरह रोता,
कूट कूट कर मैं खुद को हरदम अकेला पाता हूं, अफसोस जाहिर करता हूं, चिल्लाता हूं पापा के चले जाने का, उन्हें ना रोक पाने का, उनके लिए कुछ ना कर पाने का। मैं खुद को जिम्मेदार ठहराता हूं। माँ, मैंने आपसे एक और सच छुपाया है। माँ, मैं थेरेपिस्ट के पास गया था। मैं क्या सोचता हूं, क्या महसूस करता हूं, इसके बारे में बात करने। मैं जानता हूं कि बात सुनकर आपको शायद दुख होगा, पर मैं आपसे अब कुछ छुपाना नहीं चाहता, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप ये बात समझोगी। क्योंकि बचपन से लेकर आज तक मेरे हर एहसास को, मेरी हर खामोशी को आप ही ने तो समझा है। मेरा पहला लफ्ज भी तो मां ही था। जब जब मैं दर्द में छटपटाया हूं तो लबों पर आप ही का नाम आया है। मां, मैं आज के बाद और आपसे कुछ छुपाना नहीं चाहता, क्योंकि हेल्थ का ध्यान रखना मैंने आप ही से सीखा है। मेंटल हेल्थ भी तो हेल्थ ही है ना। तो मां, बस अपने इस बेटे को तुम माफ कर देना। ये बेटा अपना दर्द अब आपसे छुपा नहीं पाएगा। मैं जानता हूं कि मैं आपका वो सबसे स्ट्रांग बेटा नहीं हूं, पर अब आपसे मैं कुछ छुपाऊंगा नहीं।